राजस्थान में एक बड़ा तोता और उसका छोटा बच्चा रहते थे। एक दिन उन्हें दूर से एक पुराना तंकी ट्रक मिला। बड़ा तोता उसे साफ करने लगा, जबकि छोटा तोता उसके लिए ठंडा नारियल पानी लेकर आया। दोनों ने मिलकर पास के गहरे तालाब से एक पाइप जोड़ा और तंकी में पानी भर दिया। जल्दी ही तंकी भर गई और आसपास के सारे जानवर प्यास बुझाने के लिए वहां आ गए। सब खुश हो गए, लेकिन तभी दोनों तोते उदास होकर बोले, अरे, किसी ने हमारे अच्छे काम पर लाइक और सब्सक्राइब किया ही नहीं।